होता है। अभी तो घूम रहा है, जैसे पावर टेलर चल रहा है इसी तरह का साउंड हो रहा है। देखिए सुनिए, पावर टेलर जैसा चल रहा है ना, इसी तरह का साउंड हो रहा है। तो उसको क्या करना है, हमको पूरा इसको खोलना है। इसको खोल के आपको दिखाता हूँ। देखिए इसका जो शार्पिंग है वो खो गया इसके लिए, इसलिए लॉक है, इसको फंसाना है इसी तरह से। हल्का हल्का करके लॉक करते जाइए, आराम से बैठ जाएगा। बेड से जुड़े ब्रेक का जो नोट है इसको लगा देता हूँ, तो आपको पता चलेगा घूम रहा है कि नहीं। अब इसका कोई साउंड वगैरह कुछ भी नहीं है, और एक सबसे कैंडी सीधा सही चलेगा।